अरे नहीं बच्चों, देखो यहाँ पे क्या हो गया। रुको रुको, देखो इस पानी में कितने सारे जानवर और देखो कितने सारे खेल खिलौने डूब गए हैं। चलो बच्चों, हमको जल्दी से इनको निकालना पड़ेगा और देखते हैं बच्चों इसमें क्या क्या है। चलो बच्चों, इसमें देखना पड़ेगा क्या क्या है। चलो जल्दी से इनको निकालते हैं और देखते हैं क्या क्या है बच्चों। चलो जल्दी से पहले हम ना इसको निकालते हैं। ये क्या है देखो बच्चों। अरे बच्चों देखो, ये तो हमारा स्पाइडरमैन है, ये भी डूब गया था। चलो बच्चों, ये स्पाइडरमैन तो मिल गया। चलो स्पाइडरमैन को यहाँ पे रख देते हैं। देखो बच्चों, चलो और देखते हैं और क्या क्या है। चलो देखते हैं। अरे देखो ये क्या है। अरे ये देखो बच्चों, ये तो कैप्टन अमेरिका है। चलो कैप्टन अमेरिका भी मिल गया। चलो इसको भी रख देते हैं और यहाँ पे। चलो और देखते हैं इस पानी में क्या क्या है। चलो और क्या क्या मिलता है देखते हैं बच्चों। ये क्या है बच्चों, देखो ये ग्रीन कलर का। अरे बच्चों वाह, देखो ये तो हल्क है। चलो वाह, देखो हल्क मिल गया बच्चों। चलो इस हल्क को भी रख देते हैं। वाह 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 वाह। चलो और देखते हैं और क्या मिलता है। अरे वाह, देखो ये तो हाथी है। वाह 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 वाह, देखो बच्चों ये तो हाथी मिल गया हमको। चलो और देखते हैं ये क्या है, ये क्या डूब गया बच्चों। चलो जल्दी से इसको देखते हैं। अरे वाह देखो बच्चों, ये तो शेर है। चलो इस शेर को भी यहाँ पे रख देते हैं। चलो बच्चों और देखते हैं क्या क्या है। अरे ये क्या है, देखो बच्चों ये क्या तैर रहा है यहाँ पे। चलो बच्चों इसको भी उठाते हैं। ये देखो ये तो थैनोस है बच्चों। चलो थैनोस मिल गया। वाह, चलो वाह देखते हैं और क्या क्या है। चलो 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 देखते हैं ये क्या है। अरे वाह, घोड़ा है ये तो। देखो बच्चों ये तो हॉर्स है। चलो बच्चों इस हॉर्स को भी यहाँ पे रख देते हैं। देखो बच्चों कितने सारे खेल खिलौने मिल गए हमको। और देखते और क्या। अभी इसमें बहुत सारी चीजें डूबी हैं। देखो बच्चों यहाँ पे कुछ और चीजें तो अंदर पानी के दबी हुई हैं। चलो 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 चलो, हमको इनको भी निकालना पड़ेगा। चलो बच्चों हम जल्दी से इनको भी निकालते हैं। चलो चलो देखो ये क्या है। ये रही, ये तो एक मोटर बाइक है। देखो बच्चों हमको मोटर बाइक मिल गई। चलो इस मोटर बाइक को भी यहाँ पे रख देते हैं। चलो और देखते हैं और क्या क्या। अरे बच्चों देखो यहाँ पे अब तो दिख ही नहीं रहा क्या है इस पानी में। चलो यहाँ पे देखो एक और कौन है यहाँ पे। चलो इसको भी निकालते हैं। अरे वाह, देखो ये तो आयरन मैन है अपना। चलो बच्चों आयरन मैन को भी यहाँ पे बैठा देते हैं। देखो बच्चों कितने सारे जानवर मिल गए हमको। और देखो आयरन मैन भी मिल गया। चलो और देखते हैं और क्या है बच्चों। देखो बच्चों ये क्या डूबा हुआ है। चलो जल्दी से इसको निकालते हैं हम। चलो चलो निकालते हैं। देखो देखो, अरे वाह देखो ये तो ट्रैक्टर मिल गया हमको। ये तो ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर भी डूबा था इसमें बच्चों। चलो इस ट्रैक्टर को भी रख देते हैं जल्दी से हम यहाँ पे। चलो बच्चों और देखते हैं इस पानी में क्या डूबा हुआ है। चलो चलो देखते हैं। इस कार को निकालते हैं। ये कार लग रही है बिल्कुल। अरे देखो बच्चों ये तो सच में कार है, ये तो एक मिलिट्री कार है। चलो बच्चों इस मिलिट्री कार को भी यहाँ पे रख देते हैं। देखो बच्चों मिलिट्री कार को भी रख दिया हमने। अरे देखो बच्चों ये क्या है, ये तो उल्टा डला हुआ है पानी में। चलो बच्चों इसको सीधा करके देखते हैं है क्या। चलो बच्चों, अरे अरे वाह देखो, ये देखो बच्चों, ये तो एक रोड रोलर है। चलो बच्चों इस रोड रोलर को हम जल्दी से यहाँ पे रख देते हैं। देखो बच्चों इस रोड रोलर में पानी भर गया। चलो बच्चों यहाँ पे रख दिया। देखो बच्चों कितने सारे खिलौने मिल गए हैं। चलो चलो और देखते हैं। अब तो शायद पानी के अंदर हैं। चलो चलो ढूंढते हैं बच्चों और क्या मिलता है। अरे देखो, अरे देखो ये क्या है। अरे बच्चों देखो यहाँ पे ये क्या दबा हुआ है। ये तो गिरगिट है देखो। चलो इस गिरगिट को भी यहाँ पे रख देते हैं। और देखते हैं अभी शायद इसमें और खिलौने होंगे। चलो ढूंढना पड़ेगा। चलो ढूंढते हैं और क्या क्या है। चलो चलो, अरे देखो कुछ आया हाथ में पकड़ में। चलो ये क्या है। अरे ये तो एक और गिरगिट है और कितने गिरगिट डूबे हुए हैं। चलो और देखते हैं शायद एक और गिरगिट मिल जाए हमको। चलो चलो देखते हैं इस पानी में क्या है। चलो देखते हैं। अरे वाह देखो, ये तो एक रेड कलर का गिरगिट मिल गया। देखो बच्चों यहाँ पे तो बहुत सारी चीजें मिल गई। चलो बच्चों रेड कलर के गिरगिट को भी रख दिया हमने। चलो बच्चों और देखते और क्या है। चलो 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 देखते और क्या है। ना बच्चों अब तो कुछ नहीं है। चलो बच्चों बाय बाय। अभी तो इस पानी में से सब चीजें निकाल ली हमने बाहर। अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। चलो बच्चों बाय बाय।